वो दूसरा गुंगा खुश हो। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। बचे नहीं है, नहीं है, नहीं है, छोड़ दे बात, छोड़ दे, छोड़ दे। वो जा रहा है, वो जा। अस्सलाम वालेकुम, जय सलमान। आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल सलमान जाट। उम्मीद करते हैं सारे खैर खरीदना होंगे, ऐसे होंगे। आज का व्लॉग बिस्मिल्लाह करके शुरू करें। वीडियो स्टार्ट होने से पहले पहले आपने लाइक करना है, कमेंट करना है। आपसे सिर्फ यही गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। आइंदा वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक पहुँच सके। आज का व्लॉग ये है कि दोनों मेरे कज़न आए हुए हैं गूंगे। इसने शर्त लगाई हुई है, इसने मोटरसाइकिल स्टार्ट करना सर्दी में। देखते हैं ये क्या करते हैं। ये है मेरा कज़न अब्दुल्ला भाई और ये है राजा भाई। ये दोनों गूंगे हैं। अब इनका मुकाबला ये है कि मोटरसाइकिल को सारी रात बाहर खड़ा हुआ था, ठंड में ये बर्फ़ हो रहा है। देखते हैं, वो बोलता है अंदर का अच्छा मोटरसाइकिल अंदर ही खलोता हुआ है। लेकिन ये देखते हैं कौन से स्टार्ट करते हैं ये आदमी। चल इनका कर जरा, इनका कोड देखा। ओ तेरी खैर। ये कोड कहाँ चला किथो? अच्छा ये देखो, ये बोलता मैं स्टार्ट करूंगा। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार। देखते हो पाता है या नहीं। हर हाँ चल, तेल बंद है, तेल स्टार्ट कर रहा है। शाबाश भाई। हाँ हाँ, स्टार्ट भाई स्टार्ट। क्यों नहीं उठ रहा, क्यों नहीं उठ रहा? गूंगा फंस गया। अब लगा लगा, इसने कोट पहना हुआ है सऊदी वर्गा। उठा, तेरे बस की बात नहीं है बच्चे। नहीं है, नहीं है, नहीं है, छोड़ दे बात, छोड़ दे, छोड़ दे। वो जा रहा है, वो जा रहा है। किधर? शी चलो भाई। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। आजा आए आए, चल आ। ये जा रहा है, ये देख। उठा भाई, उठा उठा उठा, इधर देख। चल हाँ, चल हाँ। नहीं नहीं, चल भाई उठा। क्यों उठा, क्यों नहीं उठ रहा? नहीं उठ रहा। वो दूसरा गुंगा खुश हो रहा है, वो भी यूं भी नहीं उठ रहा। क्यों नहीं उठ रहा? वो बोलता है इसको आग लगा दो, ये चल नहीं रहा। क्यों? अच्छा नहीं, इवन नहीं है। क्यों? अच्छा है नहीं?